कुछ तकलीफ़ें ऐसी होती हैं जिन्हें हम किसी से कह भी नहीं पाते और चुपचाप हर दिन अपने अंदर सहते रहते हैं। लोग अक्सर पूछते हैं सब ठीक है ना, और हम मुस्कुराकर कह देते हैं हाँ सब ठीक है, क्योंकि हर दर्द को शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता। कुछ दर्द ऐसे होते हैं जो सिर्फ महसूस किए जाते हैं। समय के साथ हम जीना तो सीख जाते हैं, लेकिन कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो भरते नहीं, बस उनके साथ जीने की आदत हो जाती है। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें।